हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्त। तो इसे लाली कहते हैं। ये आज बहुत आम है, आपको नजर आ जाती है। देखें, ये अपना खाना बन रही है। इसकी और एक दोस्त है यहाँ पे स्पैरो भी है। ऊपर चली गई। ये है स्पैरो। वो उड़ गई दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको एक भीड़ दिखाऊँ। मैंने आज जितने भीड़ देखी है उनकी आंखें होती हैं रेड, ये दूसरी। मैं अगर